आम आदमी मोहल्ला क्लिनिक के डॉक्टरों द्वारा प्रिस्क्राइब किए गए डेक्स्ट्रोमेथार्पन सिरप यानी खांसी की दवाई पीने की वजह से दिल्ली में 3 बच्चों की मौत हुई है। इस मामले को लेकर दिल्ली सरकार ने 3 डॉक्टरों को बर्खास्त किया है और मामले की जांच के आदेश दिए हैं। इसको लेकर बीजेपी और कांग्रेस की तरफ से मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन से इस्तीफे की मांग की गई है। तीनों बच्चों के पीड़ित परिवारों को मुआवजा देने की मांग भी की गई है। दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने कहा है कि दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा और घटना के बारे में दिल्ली मेडिकल काउंसिल में भी शिकायत की गई है। इस मामले को गंभीरता से लेते हुए दिल्ली सरकार ने 4 सदस्यीय जांच कमेटी बनाई है, जो कि अगले 7 दिन में अपनी रिपोर्ट सौंपेगी। कई लोग अपने बच्चों के बीमार होने पर अपनी मर्जी से दवाइयों का प्रयोग करते हैं, लेकिन ऐसा करने वाले याद रखें कि आपकी छोटी सी गलती आपके बच्चे की मौत की वजह बन सकती है। तो बगैर समझे किसी भी दवाई का प्रयोग ना करें। केंद्र सरकार के डायरेक्टर जनरल हेल्थ सर्विसेज ने दिल्ली सरकार के डायरेक्टर जनरल हेल्थ सर्विसेज को निर्देश दिए हैं कि वो सभी मोहल्ला क्लिनिक और डिस्पेंसरीज में नोटिस जारी कर यह बताएं कि 4 साल के कम उम्र के बच्चों के लिए डेक्स्ट्रोमेथार्पन सिरप प्रिस्क्राइब ना करें। इसी तरह से खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पे क्लिक करें।